Hello students and welcome to your English language class. Today we'll be learning about active and passive voice. Now what is voice? Voice is the property of verbs that tells us whether the subject in a sentence is actively performing the action or passively receiving the action. Now here you can see voice is of two types, active and passive. Now in active voice what happens? The subject, like for here, like for example, here Rita bakes the birthday cake. So you can easily tell that Rita is the subject here because she is performing some action, and this sentence is all about Rita. So because Rita is a doer, Rita is doing something in this action, in this sentence. So Rita is the subject here. Rita bakes the birthday cake. This is the active voice because the subject Rita is doing something. Okay, she is performing the action. And in passive voice you can say the object or the subject is receiving the action. Now here you can see in this example, in active voice Rita bakes the birthday cake. Here Rita is the subject, bakes is the verb, and birthday cake is the object. So Rita is performing an action on the birthday cake. She is baking it. Okay. And in the passive voice what happens? The object becomes the subject here. So the birthday cake is receiving the action, is baked by Rita. Okay. Now something is being done to the subject here, so it becomes the passive voice because birthday cake cannot do anything on its own, you know that, right? So the doer is performing some action, and just because now here the birthday cake is the subject, so the subject is receiving the action. It's not performing the action, it's receiving the action, so it becomes the passive voice. So here you can see voices of two kinds, active voice and passive voice. Okay, so both sentences above convey the same meaning though they look different. Here you can easily say that the meaning of the sentence is just the same, it's not changing. Rita bakes the birthday cake, Rita jo hai birthday cake bake karti hai, aur passive voice mein bhi सेम मीनिंग है सेंटेंस का, द बर्थडे केक इज बेक्ड बाय रीटा. बर्थडे केक बेक किया जाता है रीटा के द्वारा, राइट? सो द मीनिंग ऑफ द सेंटेंसेस रिमेन जस्ट द सेम, इट्स ओनली द वे ऑफ पुटिंग इट डाउन. मतलब सिर्फ उस बात को आप कैसे कह रहे हैं वो एक्टिव और पैसिव वॉइस में अलग अलग तरीका हो जाता है सेम बात को कहने का. In the first sentence, Rita is the subject. The verb bakes is in the simple present tense. As the action is directly done by Rita, Rita is the active subject in this sentence. The verb has an object, the birthday cake. The first sentence is in the active voice, as you can see here. Rita, the verb has an object, the birthday cake. The first sentence is in active voice because the action is directly done by the active subject. Now here Rita is the active subject and she is performing the action, so it's an active voice. In the second sentence, the subject is the birthday cake. The verb baked is in the past participle form, but the birthday cake cannot perform the act of baking since it's an inanimate object. Ab birthday cake khud to nahi apne aap ko bake kar sakta, he needs someone who will bake it, so it's a passive subject. It's not performing any action, it's receiving an action. Okay students, it is actually the receiver of the action bake, therefore it is in the passive subject of the sentence. The doer of the action of the sentence is also who? Rita. Now a sentence in which the subject is passive and receives the action of the verb is in the passive voice. Thus we know that the second sentence is in the passive voice. Active voice is the form that is used more frequently.
अब ज़्यादातर हम एक्टिव वॉइस यूज़ करते हैं, पैसिव वॉइस बहुत कम यूज़ की जाती है, बट इट्स जस्ट द वे ऑफ पुटिंग इट डाउन. नाउ द सेम सेंटेंस कैन बी रिटन इन एक्टिव वॉइस एज वेल एज इन पैसिव वॉइस बिकॉज द मीनिंग रिमेन्स द सेम. पैसिव वॉइस का स्ट्रक्चर हम समझ लेते हैं, हाउ शैल वी राइट द पैसिव वॉइस और हाउ वी कैन कन्वर्ट एक्टिव वॉइस इन टू पैसिव वॉइस. द वर्ब इन द पैसिव वॉइस फॉर सेंटेंसेज इन द प्रेजेंट टेंस, अगर हम प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे हैं तो क्या होगा, जो बी वर्ब है हमारे इज एम आर, फॉर्म्स ऑफ द बी वर्ब इज एम आर, द पास्ट पार्टिसिपल और द थर्ड फॉर्म ऑफ द मेन वर्ब. अब हम अगर प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे हैं तो हम इज एम या आर लगाएंगे डिपेंडिंग ऑन द सब्जेक्ट वेदर इट्स सिंगुलर और प्लूरल, राइट. इज एम आर हम यूज करेंगे डिपेंडिंग ऑन द सब्जेक्ट वेदर इट्स सिंगुलर और प्लूरल, और पास्ट पार्टिसिपल या थर्ड फॉर्म ऑफ द मेन वर्ब वो हम यूज करेंगे. लाइक फॉर एग्जाम्पल एक्टिव में अगर राइट है तो पैसिव में क्या लिखेंगे उसको, इज रिटन. ओके, रिटन क्या हो जाएगी, थर्ड फॉर्म ऑफ द मेन वर्ब राइट, राइट की थर्ड फॉर्म हो जाएगी. नाउ ये जो इम्पॉर्टेंट नोट है वो भी हम पढ़ते हैं, वॉइस इज एक्सप्रेस थ्रू वर्ब्स, पैसिव वॉइस इज यूज्ड व्हेन द एक्शन रादर देन द डूअर इज टू बी एम्फसाइज्ड. पैसिव वॉइस में हम एक्शन को एम्फसाइज करते हैं और एक्टिव वॉइस में हम डूअर को एम्फसाइज करते हैं कि कौन वो काम कर रहा है. आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है बेटा, जब आप एक्टिव वॉइस यूज़ कर रहे हैं देन यू आर एम्फसाइजिंग ऑन द डूअर और द परफॉर्मर ऑफ द एक्शन, और जब आप पैसिव वॉइस यूज़ करते हैं तब हम एक्शन को एम्फसाइज करते हैं कि क्या काम हुआ है. चेंजिंग द वॉइस रिक्वायर्स चेंजिंग द स्ट्रक्चर ऑफ द एंटायर सेंटेंस. अ सेंटेंस चेंजेस फ्रॉम एक्टिव टू पैसिव वॉइस व्हेन द सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट इंटरचेंज देयर रिस्पेक्टिव पोजिशंस. जैसे कि हमने देखा रीटा जो है वो सब्जेक्ट थी लेकिन वो पैसिव वॉइस में क्या बन गई, शी बिकेम द ऑब्जेक्ट इन द सब्जेक्ट इन द सेंटेंस, राइट. सो जब आप एक्टिव से पैसिव में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा और जो ऑब्जेक्ट था वो सब्जेक्ट बन जाएगा. सो दे इंटरचेंज देयर पोजिशंस. यूजुअली द प्रपोजिशन बाय इज एडेड बिफोर द डूअर ऑफ एन एक्शन इन अ पैसिव कंस्ट्रक्शन. और जो भी डूअर है जब आप एक्टिव से पैसिव में चेंज करेंगे तो उससे पहले आप क्या लगाएंगे, बाय, ठीक है. नाउ लेट्स प्रैक्टिस. फिल इन द ब्लैंक्स विद द पैसिव फॉर्म ऑफ वर्ब्स गिवन इन ब्रैकेट्स. ऑल द सेंटेंसेस आर इन द प्रेजेंट टेंस. अब प्रेजेंट टेंस पे हम कैसे चेंज करेंगे, अब यहाँ पे क्या आएगा, वी डैश म्यूजिक बाय मिसेस शंकर टीच. तो क्या होगा, अब वी है ऑब्वियसली सब्जेक्ट जो हमारा वो क्या है, प्लूरल है, तो हम उसके साथ इज तो नहीं लगा सकते, एम भी नहीं लगा सकते, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, आर. ओके, तो यहाँ पे क्या आएगा, वी आर. अब टीच की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, टॉट. तो वी आर टॉट म्यूजिक बाय मिसेस शंकर. सेकेंड हम देखते हैं वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स, अगेन प्लूरल. सो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स आर सोल्ड, सेल का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, सोल्ड, are sold in this shop. This school is sponsored by the Rotary Club. This information is given by Hema. The books are read by Rahul. Ab read aur read ki spelling same rahegi, READ. Okay. He is missed by all. She is encouraged by your enthusiasm. Now let us learn about the personal pronouns in passive construction and how they change their forms. I becomes me. I जो है वो किस में convert हो जाएगा, me में. We जो है आपका us में change हो जाएगा, he किस में change हो जाएगा, him में. And she will become her, they will become them. You have to learn this table so that आपके लिए जब आप change करेंगे active into passive voice तो easy रहे, ठीक है. और जो यू है जो पर्सनल प्रोनाउन आपका सेकंड पर्सन जो यू होता है वो सेम रहता है, वो चेंज नहीं होगा. अब आपको ये ध्यान रखना है, कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं. जैसे जो सब्जेक्ट है आपका और जो वर्ब है वो हमेशा अग्रीमेंट में होने चाहिए. लाइक फॉर एग्जांपल इफ वी से ही टेक्स हिज डॉग फॉर अ वॉक, अगर हम ये सेंटेंस है ही टेक्स हिज डॉग्स फॉर अ वॉक,
तो अब इसमें सब्जेक्ट क्या, यहाँ सब्जेक्ट क्या है बेटा, यहाँ सब्जेक्ट है ही, बिकॉज ही इज डूइंग सम एक्शन हेयर, ही इज परफॉर्मिंग एन एक्शन, ही टेक्स हिज डॉग्स फॉर अ वॉक. तो ही जो है सब्जेक्ट है, और वो किस पे एक्शन परफॉर्म कर रहा है, हिज डॉग्स, अपने डॉग्स पर, ही इज टेकिंग देम फॉर अ वॉक, ही टेक्स हिज डॉग. तो ही जो है वो क्या है, सब्जेक्ट है, वर्ब टेक्स है, टेक्स फॉर अ वॉक है, एंड जो ऑब्जेक्ट है हमारा वो हिज डॉग्स है. राइट, सो जो आपका, अब जब आप इस एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, जो ऑब्जेक्ट था इसमें हिज डॉग्स, वो अब क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा. सो हिज डॉग्स आर टेकन फॉर अ वॉक बाय हिम. सो यहाँ पे ही जो है वो सिंगुलर था, लेकिन अब पैसिव वॉइस में क्या हो गया, हिज डॉग्स. अब हिज डॉग्स क्या है, प्लूरल है, इसलिए हम क्या लगाएंगे, आर. सो यू हैव टू कीप इन माइंड कि जब भी आप एक्टिव से पैसिव में चेंज करें तो उसके साथ वर्ब को भी आप लाइकवाइज चेंज करें. ओके, इफ द सब्जेक्ट इज सिंगुलर देन यू कैन यूज इज और वॉज डिपेंडिंग ऑन द टेंस. अगर प्रेजेंट टेंस है तो इज यूज करेंगे, और पास्ट टेंस है तो वॉज, और अगर फ्यूचर है तो विल और शैल, व्हाटएवर. राइट, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, एक और यहाँ पे दिया हुआ है, एवरी वन टेल्स मी अबाउट दिस. अब यहाँ पे सब्जेक्ट एवरी वन था, ऑब्जेक्ट मी था. अब मी को आपने चेंज किया तो क्या हो जाएगा, आई एम टोल्ड अबाउट दिस बाय एवरी वन. तो आई के साथ आप ना इज लगा सकते हैं ना आर लगा सकते हैं, क्या लगाएंगे, आई एम. राइट, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है. नाउ टेंस ऑफ द वर्ब, टेंस ऑफ द वर्ब इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर प्रेजेंट टेंस में है तो इट विल रिमेन इन प्रेजेंट टेंस. पास्ट टेंस में है, देखो अगर सिंपल सिंपल टेंसेस है, प्रेजेंट एंड पास्ट, तो वो सेम रहेगा. ओके, और उसके साथ आपको इज एम आर या वॉज या वर, वो आपको ऐड करने हैं. और परफेक्ट और जो आपके कॉन्टिन्यूस टेंस होते हैं, परफेक्ट और कॉन्टिन्यूस टेंस में आपका क्या है, जो ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं हैव एंड बी, वो चेंज होते हैं. अब इसके एग्जाम्पल हम लेते हैं. नाउ लुक एट द फॉलोइंग एग्जाम्पल्स. आई राइट अ लेटर, सिंपल प्रेजेंट है, तो इसको हम कैसे चेंज करेंगे, अ लेटर इज, और फिर थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, रिटन बाय मी. ओके, आई किस में चेंज हो गया, मी में. हमने अभी वो पर्सनल प्रोनाउन में पढ़ा था, आई जो है इट विल चेंज इन टू मी, एंड राइट विल चेंज इन टू रिटन, थर्ड फॉर्म ऑफ मेन वर्ब. ठीक है, तो ये आपको ऐसे चेंज करना है, आई राइट अ लेटर विल बिकम अ लेटर इज रिटन बाय मी. नाउ आई एम राइटिंग अ लेटर, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है, तो क्या हो जाएगा, अ लेटर इज बींग रिटन बाय मी. अब इसमें बींग आप ऐड करेंगे, क्या वर्ड ऐड करेंगे आप, बींग ऐड करेंगे, और थर्ड फॉर्म ऑफ मेन वर्ब, रिटन. आई रोट अ लेटर, सिंपल पास्ट है, तो अ लेटर वॉज रिटन बाय मी. आई वॉज राइटिंग अ लेटर वॉज बींग रिटन बाय मी. यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है कि आप क्या ऐड करेंगे, बींग, ठीक है, और थर्ड फॉर्म ऑफ मेन वर्ब, रिटन. आई विल राइट अ लेटर विल बी रिटन बाय मी. यहाँ पे आपने क्या ऐड किया, बी. ओके, आई हैव रिटन अ लेटर हैज बीन. यहाँ पे बीन लगाएंगे, जो परफेक्ट टेंसेज हैं आपके उनमें आप बीन ऐड करेंगे, और जो आपके कॉन्टिन्यूस टेंस है उसमें बींग आप यूज़ करेंगे. ओके, आई हैड रिटन अ लेटर हैड बीन रिटन बाय मी. आई विल हैव रिटन अ लेटर विल हैव बीन, अगेन बीन विल बी एडेड टू इट. सो सिंपल प्रेजेंट में क्या हो जाएगा, इज एम आर प्लस पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म ऑफ द वर्ब और द थर्ड फॉर्म ऑफ द मेन वर्ब. She is loved by all. Simple past में was a verb plus past participle form of the verb. We were looked after by you. And in simple future, will shall plus be plus past participle form of the verb. So you have to learn this table so that it becomes easier for you to understand how to change active into passive. Okay. So this is the table. You have to memorize.
Now let's practice. Change the voice of the following sentences from active to passive voice. Retain the tense of the active voice. अब आपको बिना उसका टेंस चेंज किए हुए एक्टिव को पैसिव में चेंज करना है. लाइक फॉर एग्जांपल, बिधान हैड एड्रेस्ड द क्वेश्चन वेल. अब यहाँ सब्जेक्ट क्या है? बिधान है. और ऑब्जेक्ट क्या है? द क्वेश्चन. सो अब हमें पता है कि हमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को इंटरचेंज करना है, उनकी पोजीशंस को इंटरचेंज करना है. तो हम अब क्या करेंगे? द क्वेश्चन हैड प्लस उसमें क्या लगाएंगे? बीन. द क्वेश्चन हैड बीन एड्रेस्ड वेल बाय बिधान. ओके, दिस इज हाउ यू विल राइट द पैसिव वॉइस ऑफ द सेंटेंस. द क्वेश्चन हैड बीन एड्रेस्ड वेल बाय बिधान. राजा हैज टोल्ड मी अबाउट द पार्टी. हियर अगेन द सब्जेक्ट इज राजा. टोल्ड मी, सो मी बिकम्स द ऑब्जेक्ट हियर. अब राजा और मी की पोजीशंस हमको क्या करनी है? इंटरचेंज करनी है. जब भी आप एक्टिव से पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो सबसे पहले आप ये फाइंड आउट करेंगे दैट व्हाट इज़ द सब्जेक्ट एंड व्हाट इज़ द ऑब्जेक्ट. देन यू कैन इंटरचेंज देयर पोजीशंस, राइट? राजा हैज़ टोल्ड मी अबाउट द पार्टी. तो अब क्या हो जाएगा? आई, अब हैज़ तो नहीं आएगा, आई के साथ हैज़ नहीं आएगा ऑब्वियसली. देन व्हाट विल यू राइट? I have been, BEN, I have been told about the party by Raja. Okay? एक और example हम देख लेते हैं. The car hit the bus in the highway. Here you can see in the picture what's happening. The car hit the bus in the highway. So, subject is the car and the bus is the object. So, अब इनकी पोजीशन हम इंटरचेंज करेंगे तो कैसे लिखेंगे? द बस वॉज हिट इन द हाईवे बाय द कार. ओके स्टूडेंट्स, लाइकवाइज यू हैव टू डू ऑल दीज एक्सरसाइजेस एंड यू हैव टू डू दिस क्वेश्चन एज वेल. रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस एंड राइट वेदर दे आर इन द एक्टिव और पैसिव वॉइस, देन चेंज द वॉइस ऑफ ईच सेंटेंस. यू कैन do these exercise in your book itself and then after getting it corrected you have to write these all these questions in your grammar notebook and you have to submit your homework by 3 o'clock tomorrow. Thank you for watching this video.